तो हेलो सर, सबको मेरा नमस्कार। आज अपने यूट्यूब चैनल में लाए हैं एक नया सिरप जो मैनकाइंड फार्मा ने निकल रहा है। इसका नाम है एस्टाकाइंड एलडीपी सिरप। एस्टाकाइंड एलडीपी सिरप सूखी खांसी, गले में खराश या फिर खांसी या फिर आपको दस्ता उठता हो बार बार या गले में खराश रहती है, उसके लिए एक बेहतरीन सिरप है। ये पेपरमिंट फ्लेवर में है और ड्राई कफ सिरप है। आप एस्टाकाइंड एलपीडी किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से ले सकते हैं, जो कि सूखी खांसी और गले में खराश के लिए एक बेहतरीन काम करता है। मात्र सबसे सस्ता सिरप है स्टार मैनकाइंड का 100 रुपये का, और सारे मिलेंगे आपको 150 रुपये के। पर मैनकाइंड फार्मा ने निकल रहा है मात्र 100 रुपये का कफ सिरप, ड्राई कफ सिरप, जो कि आपकी किसी भी प्रकार की खांसी को बिल्कुल गायब कर देगा। एस्टाकाइंड एलडीपी सिरप आपको, बड़े आदमी को 18 साल से ऊपर, एक ढक्कन लेना है गर्म पानी के साथ सुबह और शाम। बस आपकी खांसी बिल्कुल दूर, सूखी खांसी से आपको बिल्कुल राहत मिलेगी।